मैं जिम करता हूँ, मेरे को बादाम रगड़ने में दिक्कत होती है, इसका कोई सोल्यूशन है? बहुत ही अच्छा सोल्यूशन लाए हैं हम जिम वाले भाइयों के लिए। ये देखिए प्रेस्टीज कंपनी का हम बादाम रगड़ा लाए हैं। ये देखिए 1450 आरपीएम की मोटर है, इसमें 5 साल की वारंटी है और डबल वॉल की मोटर है। ये देखिए, और प्रोडक्ट होने वाला है इस तरह का। ये देखिए, ये इसके आपके ग्राइंडिंग स्टोन है इसके, और 2 लीटर कैपेसिटी है जार की इसकी। इसमें आप बादाम रगड़ तो कर ही सकते हैं, इसमें आपका इडली का प्लेटर है, डोसा का प्लेटर और चावल का प्लेटर, सारी चीज कर सकते हैं आप इसमें। 200 वाट की मोटर है जो इन्वर्टर से भी चल जाती है, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। 6250 एमआरपी है इसकी। फॉलोअर्स के लिए बहुत अच्छा डिस्काउंट लाए।